हेलो गाइस, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप सबवे सर्फ कैसे हैक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है क्रोम में आपने सर्च करना है acmarket.net। आपको ये ऐसे लेआउट शो हो जाएगा। आपने इसे डाउनलोड पे क्लिक मारना है। मैंने डाउनलोड करके रखा है। हम जाएंगे इधर, फिर ये देखिए ये ऐप है, ये वाली ऐप है, ये खुल जाएगी। फिर हमने इधर जाना है सर्च पे आने के सबवे सर्फर्स ये आपने टाइप करने हैं। फिर इधर डाउनलोड मार देंगे। इसको डाउनलोड भी मार रहा है, डाउनलोड में मार लिया है। और ये थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन आज नहीं, जब तक डाउनलोड करने ये आपने ऐसे चलाई छोड़ देना, बंद नहीं करना। इसमें इतनी पेम नहीं होती इसकी लोडिंग, तो प्लीज़। तो तब तक हम अपनी बात कर लेते हैं। इसमें टाइम लगेगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा। डाउनलोड होने के बाद ये आपको इस लेआउट पे ले आएगा। आपने इंस्टॉल दबाना है। ये टाइम लेगा, बहुत टाइम भी ले सकते हैं, थोड़ा टाइम ले सकते हैं। आपके मोबाइल तो डिपेंड है। प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब करेगा और गेम है चाहिए तो मेरे चैनल सब्सक्राइब करें। इसमें मैं आपको कोई और गेम बताऊँगा अभी, क्या कौन से गेम से कर सकते हैं। ये स्टार्ट हो जाए, इसके बाद मैं आपको बताता हूँ। देखिए ऐप स्टार्ट हो गया, अपनी डन पे दबाओ। ऐसे सिर्फ क्लिक हो गया ये आपने, फिर ओपन करना है इसको। अपने फेसबुक से तो कनेक्ट कर सकते हैं, गूगल से आपने इसको कनेक्ट करना, गूगल से को आपके से कनेक्ट करना। तो अगर आप देखिए गेम्स का प्ले गेम्स का आपने नहीं करना, आपने बैग दबा देने रनिंग शोरूम। एज यार भाई कोई भी हो रहा है एक्सेप्ट। ये देखे मैं और देखिए ये मैं आपको ऐसा दिखाता हूँ। ये फर्स्ट गेम है तो आपको ये नहीं देगा, और ये अक्सर कोई डिवाइसेस पे चलता ही नहीं है। ये बस आधे आधे डिवाइसेस पे चलते हैं, तो कभी चल जाता है कभी नहीं चलता। तो ये तो आइस हो रहे, तो आप ऊपर देख सकते हैं। ये है हमारा, आप ऊपर देख सकते हैं कि 1342.2 मिलियन। ओके, ऐसा कुछ है ये देखिए। तो मैं आपको बताऊंगा कि आप इसमें, और से आप कह रहे हैं कि ये काम नहीं करती है, आपको भी मैं दिखाता हूँ। ठीक है, इनको आप हर एक सेलेक्ट कर सकते हैं, सारे फ्री, सब कुछ ऐसा एक भी नहीं है। कैरेक्टर बोर्ड्स में भी आप जो सिलेक्ट करना चाहे सेलेक्ट कर सकते हैं पहले से अनलॉक है। बाद में तो बस इन सब की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो अभी जाते हैं, आपको हम कहते हैं इसमें आप और कौन सी गेम पैक कर सकते हैं। इसमें मैंने इसमें आपको मैं एक 3 गेम का भी बता देता हूँ।
मैं इसको क्लाइम प्रेसिंग HI ये वन है करेंगे 20 MB का है, इतना बड़ा है नहीं, ये नहीं है। क्लाइम ब्रेसिंग टूल यार, ये है लेकिन ये नहीं है। ये हमारा 67 का डाउनलोड है मेरे पास, फिर मेरे पास डाउनलोड है। जैसे कि मेरे पास डाउनलोड है, अब आपने वेट करना है फिर डाउनलोड होगी। मेरे पास पैसे डाउनलोड था तो इसलिए डायरेक्ट ओपन हो गया। ये स्टार्टिंग में टाइम लेगा। इसलिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ऐसे और वीडियोस देखने के लिए अपनी सपोर्ट दें। पेटीएम अभी यही है, थोड़े दिनों बाद पेटीएम आएगा, सब कुछ क्वालिटी। और आपके साथ में मैं पबजी खेलूँगा। पबजी हमारा ट्रेन है ISI। आप लीजिए लिंक जो मेरी प्लेयर ID है, आप उससे देख सकते हैं। और अगर आपको ये ऐसे AC मार्केट की लेनी है तो प्लीज़ सर्च कर दे, लिंक आप सर्च कर दे। सो प्लीज़ गो ऑन। देखिए ये डन आप, तो ये देखिए ये हमारा हिल क्लाइंब रेसिंग भी अच्छा ही है। आसानी से रखने इसमें मैं कहता हूँ money। देखिए अनलिमिटेड, एवरीथिंग इज अनलिमिटेड। और चीज़ अनलिमिटेड, ये देखो इसमें भी है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। तब तक के लिए बाय बाय और सलाम।